सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो गाइस, आज की वीडियो के अंदर हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं व्हीकल लेजेंड्स। एंड गाइस, आज की वीडियो के आप देख ही सकते हो, मैंने एक नया हेलीकॉप्टर लिया है और मैं यहाँ बिल्डिंग के ऊपर आया था। आज जो ना वहाँ पे लेके चलते हैं। इसके साथ वैसे ना रेसिस भी हो सकती है, वहाँ पे रेसिस करते हैं। और ये था कुछ 4.50K का है ना। अच्छा लग रहा है गाइस, आपको बताना। आज इसके साथ रेस करते हैं, देखते हैं किसी रेस होती है या रेस। मैंने पहले बार करता हूँ वैसे मैं। और इसके अंदर 6 सीटें हैं, मतलब मेरे अलावा 5 बंदे बैठ सकते हैं। और जाना किधर है, जाना किधर है, मैं बता तो दो, जाना किधर है। अच्छा, लग गया था, लग गया। वे तो हर रेस है वे। वैसे ना 10 मिलियन का भी आता है, और इसके बाद एक प्राइवेट डेटा आता है, उसके बाद 10 मिलियन वाला आता है ना। तो वैसे मैं खरीद नहीं पाई, तो मैं मेरे पास पैसे नहीं हैं। और है देखो यार, इतनी हार्ड रेस है, और मैं अभी ना चलाना सीखा भी नहीं हूँ इसको। मैं रेस करना है, लीव कर देता है भाई। मेरे लिए नहीं है भाई ये। चलते हैं अपना कार डीलरशिप पे, है ना। ये अपनी बुगाटी निकालते हैं। वैसे याद ही होगा, मैंने पिछली वीडियो के अंदर लेके रखी थी। बाइक फिर से लेनी पड़ेगा ना भाई। कल ना मैंने ड्रिफ्टिंग सीखी, मार के दिखाता हूँ भाई। अपने भाई को भी दिखाई थी मैंने। सब्सक्राइब भी कर दो और इंटरेस्ट भेज देना। चलो यार, करते हैं। मैंने एक जगह नहीं गया यार। हाँ, यहाँ पे देखते हैं यार, कभी नहीं गया मैं। हेलीकॉप्टर खरीद लिया यार। बताओ यार, और क्या चाहिए। वो इधर इंट्रो करना चाहिए था। चलो कोई बात नहीं। इधर घड़ी स्पॉन करके देखते हैं क्या होती है। अभी हो गई यार। रुक जाओ भाई, बहुत फन वीडियो है ये। ओह भाई, नहीं यार नहीं चलती। रिस्पॉन करते हैं आज एक वीडियो के अंदर रखे थे। मैं अभी ये सोच रहा हूँ कि मैं अगली वीडियो के अंदर क्या करूँगा।
लोकेशन नहीं करानी। ये लोग क्या कर रहे हैं इधर? वाह देखो गाइस, सस्ता मिलता है ना, ये धीरा 29। ये तो भारी है। चलो एक और सफर पे काज मैं बहुत आज ना मेरे ना खांसी हुई है, तो मैं थोड़ा धीरे धीरे बोल रहा हूँ उसके कारण। ओह माय गॉड यार, अभी एकदम बढ़िया ही डॉक्टर मारते हैं, बढ़िया ही दीवार ना पीछे दूसरे गियर में नहीं चली। रख सकता हूँ गाड़ी को, मैं भाई देगा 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 भाई। वीडियो स्टार्ट है जी भाई। है ना, पहला गया है ना, गाड़ी डालते हैं यार। चल क्या तो सकते हैं अच्छे से घूमते हुए थे। मैं बता रहा है तो जल्दी से रेड करना इसको भी आज। यार मेरी ना पिछली वीडियो फ्लॉप चलेगी, मतलब उससे पिछली पे ना बड़े अच्छे व्यूज़ आए थे, 18 व्यूज़ है। और जो मैंने डाली थी है ना, अभी जो 18 या 19 वाले जो आई होगी इसके अंदर व्यूज़ क्या मेरी पिछली वीडियो से बहुत कम है। प्लीज़ को भी जाकर देख लेना। वैसे कोई बात नहीं, मेरे को फैंस है अभी देख रहे हैं मेरे को, बस मेरे को पता है आप अच्छे लोग हो। सकते हैं क्या बोल बोल सा जिधर भी जाओ वापस हमने नॉर्थ जाओ, ईस्ट जाओ, साउथ जाओ, वेस्ट जाओ, इधर ही पहुँचना है। चलते हैं ना, देखते हैं थोड़े बहुत ना। वैसे सुबह मैं ठीक टाइम पे गया था, चलो है ना।
मैं तो हैक करूँ भाई, क्या गेम है भाई। हाँ, पानी से भी बढ़िया, मौत छू भी नहीं सकती। हाँ हाँ, ओ भाई भाई थोड़ा पानी चाहिए मुझे। इतना वक्त समय लगाएंगे प्रो डायनासोर माननी पड़ेगी। ना ना, मान जाओ तो मान ही जाओ। देखना देखना देखना, हेलीकॉप्टर है मेरे पास, कोई बात नहीं। गाड़ी चलेगी ना, गाड़ी चल, गाड़ी चल। पानी का इंतजाम भाई साहब, देखो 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 तो ब्रिज से तो नीचे उतर जाता है, तो मैं अभी हेलीकॉप्टर ही निकालना पड़ेगा। और इसको चला सकते हैं क्या? शिप तो ले सकते हैं, शिप भी ले लेते हैं। हाँ, वीडियो में शिप ले लेते हैं। हाँ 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 हाँ, कार्गो शिप कोई और कर दो, उतरना है यहाँ पे। यस, एकदम सेफ लैंडिंग। और मेरा जंप वाला बटन निकल गया। हाँ, तो गाइस आज की वीडियो के अंदर अपन लोग इतना ही रखते हैं। अगर आपकी आज की वीडियो के अंदर मज़ा आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और सावधान रहना और सेफ रहना। गुड बाय।